अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है वॉल्वो FMX 400 हेड रिपेयर, हेड सीट वाल ग्रैंड पॉलिश करने का तरीक़ाकार इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और ये वाल सीट जो है ना, ये किस तरह कैसे ग्रैंड होती है, कैसे पॉलिश होती है। ये जो मैंने वीडियो बनाई है हमारे भाई दोस्त फिटर नए हेल्पर जो सीख रहे हैं, ये उनके लिए वीडियो, उस्तादों के लिए नहीं है। और जेन्युइन हेड था और जेन्युइन सीटें थी, वाल भी जेन्युइन थे। खाली जो है ना ये थोड़ी लीक थी, उसको पॉलिश करके ग्राइंड करके इंशाल्लाह पॉलिश किए हैं। वाल सीट वही पुराने हैं। तो हमारी वीडियो अच्छी लगी है, इसको लाइक और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलते हैं, ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये चार जो है ना, ये ग्राइंडिंग कर दिए, पॉलिश कर दिए वाल से। ये चार ये भी हो गए, चार ये भी हो गए। अभी ये भी एक हो गया, अभी ये कर रहे हैं, उसके बाद फिर आगे ये करते हैं। सही है। इसके ऊपर जो है ना ये एमरी लगा के ऐसे, ठीक है। इसके ऊपर फिर पहले एल नहीं लगाना, पहले इसको ग्राइंडिंग करना है। सही है। ग्राइंड करके फिर इसको दूसरी बार एल लगाना है। मिनट बनी थी। तो ये चार जो है ना, ये वाल हो गए। सही है। दो इनटेक के, दो एग्जॉस्ट के हो गए, दो इनटेक के, दो एग्जॉस्ट के, ये दो हो गए। तीन ये भी हो गए, तीन सिलेंडर, ये तीनों जो है ना ये हो गए। सही है। अभी ये करने हैं, उसके बाद ये भी हो गया, ये दो रहते हैं, ये अभी दो करने हैं। तो ये पॉलिश कर रहे हैं। इनके ऊपर जो है ना पहले ये इसको साफ़ करके, ये कपड़े के साथ साफ़ करके इधर एमरी लगानी है। ये ऐसे दे इस तरह एमरी लगा के लगाना है इसके बाल के ऊपर।
ये देखो इस तरह पॉलिश करने की। तो ये 4 हो गए। अभी ये जो है ना ये करने, ये 4 रह गए। हम ये इधर लगा के थोड़ा एयर लगाना चाहिए वाल के ऊपर। तो ये सीट बिल्कुल 10 पे पॉलिश हो गई। और ये वाल भी देखो मेरे इसमें जाना, ये खराशें थी सीट के ऊपर भी, वाल के ऊपर भी खराशें थी। अभी ये पॉलिश किया तो बिल्कुल जो है ना साफ हो गई। अच्छा ये भी 4 हो गए, ये भी 4 हो गए, ये भी हो गया, ये भी हो गए, ये भी हो गए। सही, आखिरी ये है। चलो इसको भी जो है ना ये लगा रहे हैं। चलो थोड़ा ऑयल इसमें डालना, ये जो है ना पॉलिश आ जाएगी, चमक आ जाएगी सीट के ऊपर।
ये देखो पहले इस वाल के ऊपर जो है ना ये खराशें थी, सही है, सीट के ऊपर भी खराश आया हुआ था। अभी इसको एमरी लगा के इसको पॉलिश किया तो बिल्कुल ये साफ़ हो गई। सीट के ऊपर जो है ना ये थोड़ा थोड़ा डीजल डालना है, डीजल डाल के चेक करना है सीटें लीक तो नहीं है। अभी ये पॉलिश की है, सही है। ये सारी जो है ऐसे चेक करना है, चेक करके ये चेक करना है कि लीक तो नहीं कर रही। सब के ऊपर जो है ना ये डीजल डाल दिया है, चेक करते हैं ये लीक तो नहीं है। तो ये सारा डीजल डाल दिया। 15 मिनट के बाद जो हम लोगों ने अभी जो है ना 15 मिनट के बाद चेक किया तो डीजल अपनी जगह पे खड़ा हुआ है, डीजल लीक नहीं है। 15 मिनट को हमने छोड़ दिया इसको, 15 मिनट छोड़ने के बाद इसको चेक किया तो ये डीजल देखो अभी तक ये इसके अंदर डीजल है, सही है। ये देखो ये डीजल है इसके अंदर, ये देखो ये डीजल है। और माशाल्लाह सीटें बिल्कुल लीक नहीं है, ओके है, सीटें पॉलिश की हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।